तो गाइज, अगर आपको खांसी जुकाम और गले में खरांश है तो मैं आपको बताऊंगी कि आपको क्या करना चाहिए। ये है मलेठी। ये है मलेठी की लकड़ी, यानी मलेठी की लकड़ी है। तो इससे काढ़ा बनता है। तो इसका कम इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि मलेठी के जितने फ़ायदे उतने नुकसान भी है। 1 कप पानी लें। उनको अगर एक इंसान के लिए बना रहे हो तो 1 कप पानी में आधा मलेठी का टुकड़ा और 1-2 टुकड़े अदरक के, ये देखो अदरक है, और थोड़े से पत्ते तुलसी के। और ये तुलसी मलेठी अदरक इनको उबाल करके और काढ़ा बना लीजिए। और फिर क्यों ये थोड़ी खराश होती है उसमें फिर शहद मिला लीजिए 1 चम्मच। ये देखो ये शहद हो गया। इस शहद में मिला करके खा लीजिए। अगर आप काढ़ा नहीं बना सकते तो ये मलेठी की लकड़ी है, इनका पाउडर बना करके 1 चम्मच शहद में, ये है शहद, 1 चम्मच शहद में आप मलेठी का पाउडर बना करके चाट सकते हो दिन में 2 बार। और ये काढ़ा भी 2 बार बना करके पी सकते हो। और मलेठी का कम उपयोग करें, यानी जितना नुकसान उतना फ़ायदा भी है उनका। और जिसको एलर्जी खांसी ज़्यादा है तो वो पहले डॉक्टर की सलाह ले। और ये घरेलू नुस्खा है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करना, कमेंट में ज़रूर बताना। ये मलेठी का, तुलसी का, अदरक का और शहद का देसी नुस्खा बताया है मैंने। और ये मलेठी बहुत फ़ायदेमंद रहती है। तुलसी तो जैसे आप चाय पीते हो तो उसमें भी डाल सकते हो। सभी को राधे राधे।